अस्सलाम वालेकुम। आज बनाने जा रहे हैं आलू के पकौड़े। देखिए ये है हमारे मिर्ची, ये पकौड़े में डालेंगे पीस के, लहसुन अदरक कड़ी पत्ता और मिर्ची, और इसकी हम चटनी बनाएंगे, टमाटर पुदीना मिर्ची लहसुन अदरक। और ये है मेरा आलू जो हमने काट के पतले पतले स्लाइस कर लिए, और ये मेरा बेसन है। पहले हम मिर्ची को पीसेंगे फिर इसमें डालेंगे। मैंने मिर्ची पीस ली है और हमें इसको बेसन में डालेंगे। और ये अजवाइन है, इसको हाथ से क्रश करके डालेंगे। फिर जीरे, 1 चम्मच हल्दी, वो पानी डाल के गाढ़ा पेस्ट बनाएंगे। नमक लास्ट में डालेंगे, इसमें हम डालेंगे नमक 2 चम्मच। अब हम इसको 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। मेरा भजिया बन के रेडी हो गया, गर्मा गर्म भजिया। आज बारिश हो रही है इसलिए हमने भजिया बनाया। आप भी खाइए, अपने परिवार को भी खिलाइए। मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और फेसबुक पे फॉलो करिए।